दोस्तों चंद लड़कियां सारी लड़की जात को शर्मसार कर देती है। दरअसल हुआ यूं दोस्तों कि ये लड़की चाबी गिरने का नाटक करती है। तभी मौका पाकर इस लड़की ने लड़के की जेब में रखी नोटों की गड्डी को निकालकर अपने पास छुपा लिया। तभी ये लड़का इस लड़की के पैरों में गिरकर बोलता है कि मुझे इन पैसों की बहुत जरूरत है, मेरी माँ का ऑपरेशन करवाना है, अगर तुमने ये पैसे नहीं दिए तो मेरी माँ मर जाएगी। लेकिन ये घमंडी लड़की इस लड़के की एक भी नहीं सुनती है और दोबारा इसे जैसे ही मारने की कोशिश करती है, इसके टी शर्ट में रखा हुआ तकिया बाहर निकल आता है और इसका पर्दाफाश हो जाता है। तभी अचानक पीछे खड़ा हुआ व्यक्ति इसके पास आता है और बोलता है कि मैं वहाँ से पूरा नजारा देख रहा था, तुम बहुत खराब हो लड़की। और इतना कहकर उस लड़की से नोटों की गड्डी छीनकर दोबारा उस लड़के को वापस लौटा देता है और ये एक जोरदार थप्पड़ इस लड़की के मुंह पे मारता है, जिससे लड़की गिर जाती है।